हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर फिरोज़ रहमान और आप देख रहे हैं हमारा चैनल एफर रहमान आयुर्वेद चैनल। आज मैं जो आपको बताना वाला हूं वो है पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, ज़ुकाम को आप कैसे घर पे बने हुए आसान नुस्खे से ख़त्म कर सकते हैं। सर्दी, खांसी, कफ, कोल्ड कितना भी पुराना सा पुराना आपको है, इंशाल्लाह आज जो हम नुस्खा आपको बताने वाले हैं उसको ट्राई करके आप आसानी से घर पे ही उसको बनाकर आप आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। तो ज़्यादा बात ना करके सीधा हम पॉइंट पर आते हैं। हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें एक छोटा बर्तन लेना है जो जिसमें हम चाय भी बनाते हैं, वो भी एक छोटा सा बर्तन होता है, वो हम लें। उसको गैस पे हम रखें और उसमें एक छोटा गिलास पानी डाल दें हम। अब हम उसको लगभग 2 मिनट तक उबलने दें और फिर उसके बाद में जब उसमें से भाप निकलनी शुरू हो जाए और वो अच्छे से उबल जाए, अब हम इसमें हल्दी ऐड करें। हम उसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, 2 मिनट तक उसको पकाएं। अब जब ये 2 मिनट तक पक जाए तब हम उसमें एक चुटकी नमक डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट भी बदल जाएगा। ठीक है। अब जब ये मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच घी ऐड कर दें। जी हाँ दोस्तों, मैं एक बार फिर बता दूं, सबसे पहले करना क्या है, हमें एक छोटा बर्तन लेकर छोटा गिलास पानी डालना है, इसको उबलने दें। आप जब इसमें से उबलने लगे तब हम उसमें 2 चुटकी नमक डालेंगे और हल्दी ऐड करेंगे थोड़ी सी। उसके बाद में आधा चम्मच हम उसमें घी डाल देंगे। अब ये हमारा मिक्सचर तैयार है। अब हमें करना क्या है, कैसे इसको यूज़ करना है। सबसे पहले हम एक कप लें, एक कप में इसको हम छान लें। इसको इस कप में छानने के बाद में एक आधा कटा नींबू लें और कुछ बूंदें ऐड कर दें। बूंदें ऐड करने के बाद में इसको मिक्स कर लें। जब आपको इसे पीना हो तभी आप इसको बनाएं। ध्यान रहे कि जब आपको इसको पीना हो तभी आप इसको बनाएं। अब आप इसको पी सकते हैं। और कैसा भी पुरानी से पुरानी खांसी या कोई आपको कफ जमा हुआ है तो आप इसको घर पे ही यूज़ करके आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ासतौर पे ये मौसम भी, इस मौसम में भी खासकर ये बहुत फ़ायदेमंद है। दूसरी बात बताओ इसको कि आप इसको यूज़ किस वक्त में ज़्यादातर कर सकते हैं। तो इसको अगर सुबह के वक्त में आप यूज़ करें तो ये ज़्यादा फ़ायदा देगा, क्योंकि रात भर का जो कफ जमा होगा, अगर आप इसको सुबह में यूज़ करेंगे तो फ़ौरन इसमें फ़ायदा आपको इंशाल्लाह मिलेगा। और आप इसको सुबह में ज़्यादातर बेहतर रहेगा अगर आप सुबह में यूज़ करें, नहीं तो आप इसको शाम में भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसको आराम से घर पे तैयार कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा वीडियो, पुरानी से पुरानी सर्दी, खांसी और ज़ुकाम के लिए। तो आप इसको यूज़ करें और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। आदाब, धन्यवाद, शुक्रिया।